अरे बहन सुन रही है, तुझे बड़ा घमंड हो गया है आजकल। आज तेरी अकड़ निकाल दूंगा। देख मेरी रिमोट कंट्रोल गाड़ी कितनी कमाल की है। ये तेरी गाड़ी है या कहीं से उधार मांग के लाया है? भाई मजाक मत बना, बस देख मैं जीत के दिखाऊंगा। बहन अच्छा इतना ही दम है तो पानी में चला के दिखा अपनी गाड़ी। भाई बस देखती जा, मेरी गाड़ी पानी में तैरते हुए भी चल जाएगी। हार मत मान लेना जब मैं जीत जाऊँ। आगे क्या हुआ उसे देखने से पहले जाओ बेटे, आज जो भी मेरा सच्चा भक्त मेरे लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर कमेंट में मेरे प्रभु श्री राम का नाम लिखेगा, आज मैं उसके सपने में आऊंगा। अगर यकीन नहीं होता तो जल्दी से करके देख लो। और बहन पहले गाड़ी सीधी चला ले, फिर मुझसे मुकाबला करना।